हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। तो कैसे हो आप सब? कैसे हो? बढ़िया हो गाइस। डीजे लवर लोग के लिए आज हम लेके आए हैं साउंड चेक। ये देख सकते हैं गाइस, ये है 4 बेस और 4 टॉप, हर साउंड। चलिए सुनाता हूँ आपको, रिस्पांस कैसा रहता है कमेंट में बताइए गाइस। इधर भी इधर अपना अभी सेटअप हो रहा है, चलिए दिखाता हूँ आपको। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अपना सेटअप रेडी है और इधर अभी इनका वायरिंग वगैरह हो रहा है और इधर अपना पूरा सिस्टम रेडी है गाइस। डीजे कुलदीप। साए भी मेरे मुझसे पराए, रातों में गुम हो चले। मेरे ही जाने दिल की माने, हर जख्म तुझसे मिले। शबनम की बूंदें पलकों पे गिर कर चुपके से सब कहते डीजे जिनके तेरे बिना ये सांसें से धड़कन भी लगी। एक मुलाकात जरूरी है सनम, धड़कन भी लगी के करीब। तो फ्रेंड्स हमारा साउंड चेक हो गया और रिस्पांस आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में बताइए। और हर साउंड का पब्लिक कमेंट करिएगा इस साउंड कैसा है। हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।